अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स क्या हाल है। ठीक हो? मैं हूं आपका दोस्त मुनार जावेद। दोस्तों, ये दुकान पे पुरानी इस्त्री आई है, इसको क्या मसला है ये चेक करते हैं। ये नेशनल की इस्त्री है। सीरीज पे लगा है, काम नहीं कर रही। दोस्तों, इसकी लीड जली हुई है, केबल इसकी, तो आपको दिखाएंगे केबल इसकी कैसे चेंज की जाती है। नेशनल की आयरन इस्त्री की केबल चेंज करने का तरीका। तो ये आदमी बंदा घर बैठकर भी चेंज कर सकता है। पीछे प्लेट खोलकर चेक कर ले कि क्या मसला है। हमने इसको खोला तो लीड ने फ्लैश मारा हुआ था। ठीक है, तो दोस्तों ये इस्त्री तैयार हो चुकी है। इसके केबल में फॉल्ट था, वो हमने नई डाल दी है। तो इस तरह आप अपने घर में भी इस्त्री की केबल चेंज कर सकते हैं। बिल्कुल आसान तरीका है। बाज़ार से आप केबल ख़रीदें और घर में भी चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो ये दोस्तों इस्त्री तैयार हो चुकी है।